अगर आपको बेस्ट ऑफलोड वॉशिंग मशीन चाहिए एंड आप कंफ्यूज हैं एलजी लें या सैमसंग लें तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। जो एलजी की वॉशिंग मशीन है उसमें आपको कुछ फीचर्स एडवांस मिल जाते हैं। इसमें आपको स्मार्ट डायग्नोसिस फीचर मिलता है जो हेल्प करेगा अगर आपकी वॉशिंग में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो स्मार्टफोन की हेल्प से आप ट्रबल शूट कर सकते हो। इन्वर्टर मोटर मिल जाता है जिससे वाइब्रेशन नॉइज बहुत कम रहती है अगर आप सैमसंग से कंपैरिजन करो तो। इसमें आपको 10 ईयर की कंप्रेसर वारंटी मिलती है एंड इसका जो ड्रम साइज है वो थोड़ा छोटा है सैमसंग के कंपैरिजन में। जो सैमसंग की वॉशिंग मशीन है उसमें आपको इको टेक्नोलॉजी मिल जाती है जिससे वॉशिंग क्वालिटी काफी अच्छी रहती है। 20 ईयर कंप्रेसर वारंटी है एंड इसका जो ड्रम साइज है एलजी कंपैरिजन में थोड़ा सा बड़ा है। सो टोटली डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट। अगर आपको नॉइज बहुत कम चाहिए, स्मार्ट डायग्नोसिस फीचर चाहिए तो आप एलजी की वॉशिंग मशीन खरीदें एंड अगर आपको 20 ईयर की कंप्रेसर वारंटी चाहिए एंड ड्रम साइज थोड़ा बड़ा चाहिए तो आप सैमसंग वाली ले सकते हो।